एक धूप वाले दिन मिको नाम का एक छोटा बंदर एक बड़े से मैदान में पहुंच गया। मिको ने अपने छोटे पैरों से हरे भरे मैदान को छूना शुरू किया। उसने सोचा, कितना सुंदर दिन है। घरी लंबी हरी हरी घास थी। मिको को ऐसा लगा जैसे यह घास उसके लिए एक नई दुनिया हो। उसने अपने छोटे हाथों से घास को छुआ और मुस्कुराया। तितलियां इधर उधर उड़ रही थी। रंग बिरंगी तितलियों को देखकर मिको बहुत खुश हुआ। उसने सोचा, ये तितलियां कितनी प्यारी हैं। मिको ने एक बड़ा भूरा घोड़ा देखा। घोड़ा बहुत शांत और सुंदर लग रहा था। मिको ने सोचा, ये घोड़ा कितना बड़ा और मजबूत है। घोड़े का नाम ब्रूनो था। ब्रूनो अपने आप में मांस था, लेकिन मिको को देख कर उसने अपना सिर उठाया। ब्रूनो हरे हरे घास खा रहा था। उसने अपने बड़े बड़े दांतों से घास को चबाया और मिको को देखा। हेलो, मिको ने जोर से बोला। तुम्हारा नाम क्या है? मिको की आवाज में उत्साह था। उसने सोचा, शायद ये घोड़ा मुझे जवाब देगा। ब्रूनो ने अपना सर ऊपर उठाया। उसने मिको को देखा और सोचा, ये छोटा बंदर कितना प्यारा है। मैं ब्रूनो हूँ, उसने कहा। तुम्हारा नाम क्या है? ब्रूनो की आवाज में दोस्ती थी। मिको ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, मेरा नाम मिको है। तुमसे मिलकर खुशी हुई ब्रूनो। मिको और ब्रूनो ने मिलकर मैदान में घूमना शुरू किया। दोनों नए दोस्त बन गए थे। मिको ने सोचा, यह दिन कितना यादगार है। दोनों ने मिलकर खेलना शुरू किया। मिको ने ब्रूनो के साथ दौड़ लगाई और ब्रूनो ने मिको को अपनी पीठ पर बिठा लिया। दोनों ने मिलकर बहुत मजा किया। दिन ढलने लगा और सूरज ढलने लगा। मिको और ब्रूनो ने सोचा, यह दिन हमेशा याद रहेगा। दोनों नए दोस्त बन गए थे और उन्होंने मिलकर एक यादगार दिन बिताया। मैं मिको हूं, बंदर ने कहा। खेलना है? ब्रूनो हंसने लगा। बंदर घोड़ों के साथ नहीं खेलते, उसने कहा। क्यों नहीं? मिको ने अपना सिर झुकाते हुए पूछा। हम अलग हैं, ब्रूनो ने समझाया। तुम पेड़ों पर चढ़ते हो, मैं मैदान में दाऊदा हूं। मिको चट्टान से नीचे कूद गया। वो ब्रूनो के पास गया। लेकिन हम दोस्त तो बन ही सकते हैं, है ना? मिको ने पूछा। ब्रूनो ने छोटे बंदर को देखा। उसने मिको की आंखों में उम्मीद देखी। शायद, ब्रूनो ने कहा, हम ट्री कर सकते हैं। मिको मुस्कुराया। चलो एडवेंचर पर चलते हैं, उसने खुशी से कहा। एडवेंचर? ब्रूनो ने कहा। कैसा एडवेंचर? मिको ब्रूनो की पीठ पर कूद गया। चलो सवारी करते हैं, वो चिल्लाया। ब्रूनो हैरान रह गया। सवारी? तुम मुझे नहीं चला सकते? क्यों नहीं? मिको हंसने लगा। रुको। सेक्शन 5, अजीब सवारी। ये कहानी है मिको और ब्रूनो की, एक बंदर और एक घोड़े की, जो एक दिन एक अनोखी सवारी पर निकल पड़े। और ये बोलकर मिको ने ऐसे एक्टिंग की जैसे वो लगाम पकड़े हुए है। उसने अपने छोटे हाथों से लगाम को मजबूती से पकड़ा और अपने आप को एक महारथी घुड़सवार समझने लगा। उसने अपने पैर मारे और चिल्लाया, गिडी अप ब्रूनो, चलो। मिको के चेहरे पर एक बड़ी सी मुस्कुराहट थी, जैसे उसने दुनिया जीत ली हो। ब्रूनो चलने लगा, फिर तेज चलने लगा। पहले धीरे धीरे, फिर थोड़ा और तेज, जैसे उसने भी इस सवारी का मजा लेना शुरू कर दिया हो। वो खुद को मैदान में भागते हुए पाया और मिको उसकी पीठ पर था। मिको ने अपने आप को जोर से पकड़ा। उसकी आंखों में चमक थी और दिल में एक अजीब सी खुशी। हवा मिको के बालों से टकरा रही थी। उसने महसूस किया जैसे वो उड़ ही रहा हो, एक आजाद पंछी की तरह। वो जोर जोर से हंसने लगा। उसकी हंसी में एक बचपना था, एक मासूमियत थी जो सबको अपनी तरफ खींच रही थी। मिको और ब्रूनो दोनों ने इस सफर का पूरा मजा लिया और यह दिन उनके लिए हमेशा यादगार बन गया। जब सूरज ढलने लगा, दोनों ने एक साथ आराम किया। ये एक दिन था जो उन्होंने कभी नहीं भूलना था, एक दिन जो दोस्ती और मस्ती से भरा था। मिको और ब्रूनो की यह अजीब सवारी एक मिसाल थी कि दोस्ती और प्यार से हर सफर खूबसूरत बन जाता है। और इस तरह ये कहानी खत्म होती है, लेकिन उनकी दोस्ती हमेशा के लिए जिंदा रहेगी। सेक्शन 6, मैदान में हंसी। ब्रूनो पहले तो हैरान हुआ जब उसने देखा कि मिको उसकी पीठ पर चढ़ गया है। उसने कभी सोचा भी नहीं था कि एक दिन वो और मिको ऐसे खेलते हुए दिखाई देंगे। फिर धीरे धीरे उसको ये खेल अच्छा लगने लगा। मिको भी खुश था, क्योंकि उसने कभी सोचा नहीं था कि वो एक घोड़े की सवारी करेगा। दोनों के चेहरे पर मुस्कुराहट थी। ब्रूनो और तेज भागने लगा, जिससे मिको उसकी पीठ पर उछल रहा था। मिको ने जोर से चिल्लाया, ब्रूनो और तेज, ये कितना मजेदार है। ब्रूनो ने भी जोर से हिनहिनाया, जैसे कह रहा हो, बिल्कुल मिको। दोनों हंस रहे थे। उनकी हंसी की गूंज
पूरे मैदान में गंज रही थी। ये एक ऐसा पल था जो दोनों कभी नहीं भूलेंगे। मिको ने अपने हाथ हवा में उठा दिए और जोर से बोला, ये तो सबसे अच्छा दिन है। उनकी हंसी की गूंज पूरे मैदान में गंज रही थी। हर तरफ खुशियों का माहौल था। दूसरे जानवर भी उन्हें देखकर खुश हो रहे थे। ये एक ऐसा दिन था जो सबके लिए यादगार बन गया। ये तो बहुत मजेदार है, मिको चिल्लाया। उसने कभी सोचा नहीं था कि एक घोड़े की सवारी इतनी मजेदार हो सकती है। ब्रूनो भी खुश था क्योंकि उसने अपने दोस्त को इतना खुश कभी नहीं देखा था। तुम सही कह रहे हो, ब्रूनो ने कहा। ये तो एक एडवेंचर है। हम दोनों मिलकर और भी ऐसे एडवेंचर्स करेंगे। मिको ने हम इन हाथ मिलाए और बोला, बिल्कुल ब्रूनो, हम दोनों मिलकर दुनिया घूमेंगे। ये तो एक एडवेंचर है, हम दोनों मिलकर और भी ऐसे एडवेंचर्स करेंगे। ब्रूनो और मिको ने मिलकर फैसला किया कि वो हर दिन कुछ नया करेंगे, कुछ ऐसा जो उन्हें हमेशा याद रहेगा। ये उनकी दोस्ती का नया अध्याय था, एक ऐसा अध्याय जो हमेशा खुशियों से भरा रहेगा। सेक्शन 7। दोस्ती मजबूत हुई। जैसे ही सूरज ढलने लगा, ब्रूनो रुक गया। वो थका हुआ था लेकिन खुश था। मिको उसकी पीठ से नीचे उतरा। शुक्रिया ब्रूनो, उसने कहा। ये मेरी जिंदगी की सबसे अच्छी सवारी थी। ब्रूनो मुस्कुराया। कोई बात नहीं मिको, उसने कहा। हम दोनों की टीम अच्छी है। सेक्शन 8। सच्चे दोस्त। उस दिन के बाद से मिको और ब्रूनो बहुत अच्छे दोस्त बन गए। उन्होंने सीखा कि चाहे वो अलग क्यों ना हो, वो फिर भी साथ में मस्ती कर सकते हैं। वो मैदान में और भी बहुत सारे एडवेंचर्स पर गए। उनकी हंसी लंबी घस में गूंजती रही, जो उनकी अनोखी और खूबसूरत दोस्ती का प्रमाण थी।